यो अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। वेलकम बैक टू माय वीडियो। एक अनदर प्यारा सा दिन पार्टी क्राफ्ट में, क्योंकि लास्ट एपिसोड में हम लोग ने ज़ॉम्बी एपोकलिप्स को डिफीट कर दिया था। भाई क्या मस्त वीडियो थी लास्ट एपिसोड। भाई याद होगा आप लोगों को। भाई हम लोग ने नॉर्मल उठे हुए थे, मैं आप लोग को बताया था कि बहुत बड़ा ज़ॉम्बी एपोकलिप्स आ चुका है। उसके बाद मैं ना इधर आके सो रहा था, मस्त था। मैंने बहुत लंबी नींद खींची है क्योंकि भाई मुझे नींद आ रही थी, तो मैं तो आराम से सो रहा था। तो मैं उठता हूँ, मैंने बोला मैं थोड़े पैसे कमाता हूँ। मेरा पैराशूट भी मैंने इधर ही खड़े कर दिया था। तो लेट्स गो। इधर भाई मस्त है ब्रो, पैराशूट मुझे फेवरेट वो हो गया है ब्रो। लेट्स गो, बाहर निकलते हैं। लेट्स गो। हम लोग पैराशूट का फील हम लोग को बाइक लेनी चाहिए, क्योंकि पैराशूट उस काम के लिए हम काम करेंगे, और काम मतलब इन चीज़ों के लिए काम करेंगे। अभी इसे रख देते हैं, बैटल के लिए रख देते हैं। लेट्स गो, हम लोग आराम से। व्हाट, यहाँ तो एक फ्लड आया हुआ है। मेरा घर, मेरा गार्डन, ना ब्रो पूरा शहर। ब्रो सबर, मैं अपना जेट पैक लेके जाता हूँ। नो वे ब्रो, व्हाट द हेक ना, पूरा फ्लड हुआ है। ओए मुझे लोग मार भी रहे हैं भाई, मैंने कुछ नहीं किया। हेलीकॉप्टर ब्रो, ब्रो यार लोग डूब रहे हैं। मोबाइल को इस्तेमाल कर रहे हैं ब्रो। आज के एपिसोड में तो मैंने पैसे कमाने थे और प्रेसिडेंट बनना था, तो उल्टा जा रहा है बॉयज। ब्रो ये कौन कर रहा है ब्रो, क्यों हो रहा है मेरे साथ? मैंने ज़ॉम्बी एपोकलिप्स को ख़त्म किया तो ये नई नई चीज़ खड़ी हो गई, फ्लड। आई फील लाइक मुझे नहीं पता इसका कैसे ठीक होगा बॉयज। तो यार मैं कितना डीप होगा ब्रो। हाँ यहाँ गार्डन साफ है, और उसका चक्कर बहुत ठंडा पानी है ब्रो। ब्रो बहुत ठंडा पानी है ब्रो, इससे लोग मर भी सकते हैं। तो मुझे लगता है कुछ तो गड़बड़ है ब्रो। कोई तो हमें चाहता है कि हम प्रेसिडेंट ना बने ब्रो। यार ना प्यारा बीच हुआ करता था, सब बर्बाद हो गया फ्लड की वजह से है। लेकिन एक ही वजह होगी, यहाँ से सारा पानी अचानक से कुछ आया होगा। लेकिन पार्टी कप में हर कुछ नॉर्मल जाता था, अचानक से कैसे इतना बड़ा फ्लड आ गया? और मैं सोया हुआ था। कुछ तो बहुत बड़ी गड़बड़ है बॉयज, हम लोग को नहीं समझ आ रही वो क्या है। मुझे भी नहीं पता, मगर इतना पता है हम लोग को ठीक करना होगा। फिलहाल तो मैं हम लोग को कोई जगह जाना होगा, अपने घर ही चलते हैं। पर मैं स्पीच देना चाहता हूँ। हम लोग ने लास्ट एपिसोड में एक स्पीच दी थी, लोगों ने अपना पास्ट याद किया था, इस वजह से उनको ज़ॉम्बी उनको याद आ रहा था कुछ, वो अपने ज़ॉम्बी मूव से बाहर निकल आए थे। वो चक्कर वहाँ हम लोग ने स्पीच दी थी। पार्टी क्राफ्ट के रहने वालों, मैं तुम लोगों को एक और स्पीच देना चाहता हूँ। इस वक्त पार्टी क्राफ्ट में एक बहुत बड़ा फ्लड आया हुआ है। इस फ्लड को बचने के लिए आप लोग या फिर मिडिल गार्डन में जा सकते हैं, या फिर पूल, या फिर मार्केट, या फिर ऐसी शॉप्स, वो तुम लोगों को बचा लेंगी इस बहुत खतरनाक फ्लड से। ओके ये मैंने बहुत ठंडा पानी था बॉयज, बहुत ठंडा। भाई अब हम लोग को कुछ करना चाहिए, शायद इधर अपना जेट पैक रोकते हैं। तो क्या करेंगे बॉयज हम लोग? यार कुछ समझ नहीं आ रही, फ्लड को मैं कैसे ठीक करूँगा? इस फ्लड को मैं कैसे ठीक करूँगा? बहुत खतरनाक है ब्रो, बहुत। नहीं यार, फ्लड को हम कैसे ठीक करें? ये क्या है, एसिड? इतने ज़्यादा ब्रो, हर जगह पे पड़े हुए हैं। तो मुझे लगता है मुझे कोई बीच जाना चाहिए। ये वाला घर भी होगा, लेकिन हम लोग को बीच जाना चाहिए। बीच आ गए हम लोग, उसको अपने जेट पैक पे इधर रखते हैं हम लोग। ओह शिट, बहुत ठंडा पानी है, लेकिन होपफुली मुझे स्विमिंग आती है। बहुत ठंडा पानी है बस। यार लोग कैसे जा रहे हैं ब्रो?
दैट शिप वाली जगह मुझे थोड़ा करना पड़ेगा। ओह बहुत ठंडा है ब्रो। जल्दी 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 लेट्स गो हम शिप में बैठे हैं। शायद शिप से कुछ हो, मुझे ऐसे लगता है शिप से कुछ हो बॉयज। शिप चल तो रही है, बहुत ठंडा पानी है ब्रो। हम लोग जाओ, फिर मुझे समझ आ गया हम लोग को क्या करना है। ये हम लोग ड्राइव कर रहे हैं ना, हम लोग उधर जाएंगे। हम लोग ना पानी को थोड़ा ब्लॉक करते हैं यहाँ से। लेट्स गो। और मुझे लग रहा है कुछ और है शायद। ये पूरी जगह पे मैं तुम लोग को मारने नहीं आ रहा ब्रो, मैं तुम लोग को चाहता हूँ फ्लड से बचो। शायद यहाँ मैं ना ये फेंक रहा हूँ ना, सारा सही हो जाए। मुझे नहीं पता ब्रो, मुझे नहीं पता, मुझे नहीं समझ आ रही ब्रो। फ्लड को मैं कैसे ठीक करूँगा, मुझे डर लग रहा है बॉस। अबे यार तू गार्डिंग तो कर रहे हैं सिक्योरिटी गार्ड्स। मुझे नहीं लगता यार ब्रो। भाई क्या करूँ। ये हम लोग के पास एक चारा आ गया। लेकिन ये है क्या बॉयज, ऐसे तो बना हुआ है। तो सोचना पड़ेगा यार। ये तो वो है ना करेंसी चेंज एड्स क्या है यार। तो अब इसको करें, इनको फाड़े या फिर कुछ तो काम है यार इनका। मुझे अब यार मार तो नहीं ब्रो, अभी भी पार्टी काफी क्रिमिनल्स हैं ब्रो। मैं अब प्रेसिडेंट बन गया हूँ ऑलमोस्ट, बना तो नहीं है फिर भी। तो मुझे लगता है ये घर ना दिस इज अ लॉट गुड। भाई जब प्रेसिडेंट के हिसाब से बेस्ट घर होगा ये वाला। तो देखें अभी नहीं बॉस, अभी मेरे को बहुत बड़ा काम रहता है। मुझे लगता है मैंने कुछ तो किया है। ये सारे मैं इधर कदर फेंक रहा हूँ, तो वजह से कुछ तो होगा, उससे मैं बच पाऊँगा। मुझे लग रहा है मैं वर्ल्ड को बचा लूँगा इससे। इससे ना पानी को वो पहुँच रहा है, और पानी ना बैक लौट आएगा क्योंकि उस तरफ जाकर ना उस तरफ सारा पानी है। तो मैं ऐसे कर रहा हूँ कि सारा जगह पूछे, ऐसे मैं सारा कुछ कर रहा हूँ। लेकिन इसमें आपके को कोई मज़ा नहीं आ रहा होगा। ओके आज का एपिसोड यहाँ ही मारता है। मैं पूरा करूँगा और अपनी पूरी मेहनत करूँगा। आई फील लाइक मैं फ्लैट को ठीक भी कर दूँगा। यहाँ से ये है, ये भी ले आते हैं हम लोग ये स्ट्रक्स भी जमा कर रहे हैं। कितने हुए हैं मेरे को स्ट्रक्स? 2 यार हमने लीव कर दी थी ना इसको। बाद में कभी हम लोग इसको भी जमा करेंगे सारी स्ट्रक्स को, मगर अभी के लिए बाय बाय। होपफुली आप लोग दुआ करना कि ये फ्लड पार्टी क्राफ्ट में ठीक हो जाए। बाय बाय।